में बीप साउंड की प्रॉब्लम जो है आ रही है, चाहे रियलमी का हो, चाहे रेडमी का हो, चाहे ओप्पो का हो, चाहे वीवो का हो, चाहे सैमसंग का हो, चाहे किसी भी फ़ोन हो, जो है बीप साउंड आता है। जैसे कि दोस्तों आप लोग मोबाइल को जो है क्या करते हो कि रखे रहते हो और अचानक से कोई फंक्शनालिटी स्टार्ट हो जाती है। जैसे स्टार्ट हो जाती है दोस्तों, आपको जो है बीप साउंड जो है आता रहता है। बीप साउंड करने के मतलब दोस्तों कभी टी टा टू टू ट्र ट्र जो भी मोबाइल की साउंड रहती है वो बजता रहता है। कैसे बजता है, क्यों बजता है, किस कारण से बजता है, कैसे इसको बजने को बंद करना है, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। तो वीडियो को आप फटाफट से लाइक कर देना और लाइक करने के साथ साथ चैनल में पहली बार आए हो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल करके जरूर से प्रेस करना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग बताते हैं कि आप बीप साउंड को बंद कैसे कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों आप लोगों को ये बता दें कि अगर आपका मोबाइल में बीप साउंड बज रहा है तो इस वीडियो को आप कंप्लीट देखेंगे तो जो है आप लोग को जो बीप साउंड हो रहा है वो बंद हो जाएगा। जो बीप साउंड होता है दोस्तों वो क्यों बज रहा है, आखिर में ये बजता क्यों है, तो दोस्तों बता दें बीप साउंड जो बजता है दोस्तों मैसेज की वजह से बजता है। जैसे कि दोस्तों मैसेज हमें दिखाई देता है, जैसे कि मैसेज है, इस मैसेज में जो मैसेज आता है इसमें तो दिखाई नहीं देगा आप लोगों को, ठीक है, इसमें आप लोगों को दिखाई नहीं देगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो बीप साउंड होता है वो फ्लैश मैसेज की वजह से बनता है। जैसे दोस्तों आपके पास सिम कौन सा सिम है, जैसे दोस्तों आपके पास जियो सिम है, आपके पास एयरटेल है, वीआई है, बीएसएनएल है, इसमें से कौन सा सिम है हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ताकि हम उसके लिए अलग से वीडियो बना सकें। फिलहाल दोस्तों आप लोगों को बता दें कि बीप साउंड को बंद करने के लिए क्या करना होगा। बीप साउंड को बंद करने के लिए दोस्तों आपको अपने डायलर पैड पे जाना होगा, जो यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ये डायलर पैड है, यहाँ पर देख सकते हैं, इस पर जाना है। इस पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक सेटिंग करनी है। चलिए कौन सी सेटिंग करनी है आप लोगों को बता देते हैं। सेटिंग क्या करनी है, यहाँ पर दिखेगा दोस्तों 3 डॉट, आपके में 3 डॉट है या नहीं है ये हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस 3 डॉट पे क्लिक करना है। 3 डॉट पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर 3 डॉट पे जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर लिखेगा कॉल सेटिंग, नीचे नीचे कॉल सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर देंगे दोस्तों आपके सामने इस प्रकार से आ जाएगा। अगर ये कॉल सेटिंग आपके मोबाइल पे नहीं है, यहाँ पर नहीं बता रहा है, तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ताकि हम उसके लिए अलग से वीडियो प्रॉपर्ली आपके लिए बना सकें, ठीक है। तो यहाँ पर कॉल सेटिंग पे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक सेटिंग देखने को मिलेगा, जिस सिम से आपको जो है फ्लैश मैसेज बजता है, जिस सिम से आपको फ्लैश मैसेज आता है, इसी कारण से टिंग टांग टूंग टूंग फीस फास करता रहता है। तो इसको बंद करने के लिए दोस्तों क्या करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा, मेरा एक नंबर है, आइडिया का नंबर है, वीआई का नंबर है, यहाँ पर देख सकते हैं। ये नंबर आपको देखने को मिल जा रहा होगा, लेकिन नंबर आपको ब्लर देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिम टूल किट, यहाँ पर नीचे नीचे देख सकते हैं, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर जो आइडिया फ्लैश लिखा हुआ है देख सकते हैं दोस्तों, आइडिया फ्लैश, यहाँ पर आइडिया फ्लैश, यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है, इसको यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों एक्टिवेशन लिखा हुआ है, ठीक है, एक्टिवेशन लिखा हुआ है, एक्टिवेशन, इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पर डीएक्टिवेट, ठीक है, यहाँ पर शो मैसेज, 2 ऑप्शन देखने को मिल रहा है। तो हमें करना क्या है, यहाँ पर जो करना है डीएक्टिवेट करना है, ठीक है, डीएक्टिवेट कर देंगे, इसको डीएक्टिवेट कर देंगे। तो ये जो है आपको कहाँ पर करना है आपको लोग बता देते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो कहाँ पर डीएक्टिवेट करना है इसको, यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों मेरा दूसरा जो सिम है यहाँ पर नेटवर्क नहीं आ रहा है, ठीक है, यहाँ पर दूसरा जो सिम है मेरा नेटवर्क नहीं आ रहा है, यहाँ पर पहला जो सिम है यहाँ पर नेटवर्क आ रहा है। तो हमें क्या करना है कि नेटवर्क आने के बाद नेटवर्क में जाके, या तो आप घर में हैं और नेटवर्क नहीं आ रहा है तो आपको नेटवर्क में चले जाना है, और नेटवर्क में जाने के बाद इसको जो है डीएक्टिवेट कर देना है, ठीक है। डीएक्टिवेट जैसे कर देंगे दोस्तों आइडिया फ्लैश पे क्लिक करेंगे और जो है एक्टिवेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर डीएक्टिवेट कर देंगे। डीएक्टिवेट कर देंगे तो होगा क्या कि आपका जो मैसेज होता है, जो मैसेज होता है फ्लैश मैसेज होता है वो बंद हो जाएगा और टिक टाक टुक टुक करना बंद हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं सारी जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी हो। अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, पे तमाम दोस्तों का शेयर करना। अगर आपका बीप का साउंड बंद नहीं होता है तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, कौन सा मोबाइल है, क्या मोबाइल है, क्या सिम लगा है, ये सारा चीज़ हमें लिख के जरूर बताना। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, तमाम दोस्तों का शेयर करना। अगर मन में भी कोई सवाल हो रहा हो नीचे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहो, सलामत रहो।